बिस्कुट बिस्कुट खाना है? अरे रामू बिस्कुट खाना है? गाड़ी नीचे बैठा हुआ है, खाना है बिस्कुट? ये देखो कैसे मुंह तो कर दिया हैं। क्या वो नाराज है मुझसे? रहता है मिस्टर रामू नाराज है। ले ले चिंटू को देता हूँ, चिंटू खा लेगा बिस्कुट। ये ले ले ले, कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, आजा ये ले तो खा ले बिस्कुट। वो तो खा लेगा, खा ले। पानी पिएगा और पानी पिएगा हैं? अरे इधर नहीं है पानी, पानी की जग की तरफ देख रहा है, पानी थे वहाँ पे रखा हुआ है। आजा ले चिंटू, तो देख रहा है कि जग में पानी आता है, इसको यहाँ से पानी रोज पिलाता हूँ ना। अभी तेरे मैंने पानी वहाँ पर रखा हुआ, चल वहाँ पर रखा पानी, चला आ। बेचारा कमज़ोर है यार, ये क्या हुआ? हाँ क्या होगा पिंच को, क्या हो गया? ये पैर भी नीचे नहीं रख पाता बेचारा हैं। अभी कुत्ता देगा कोई सामने का, जब भागेगा उसके पीछे। आ जा तेरे को पानी पिलाता हूँ ना, चला।